टाइप्स ऑफ साउंड इफेक्ट्स पार्ट 1, ड्रोन्स। ये वाले नहीं, जब भी तुम लोगों को कोई इंटेंस सीन दिखाना होगा या फिर हॉरर सीन दिखाना होगा, वहां पर तुम ऐसी साउंड इफेक्ट्स को यूज कर सकते हो कुछ इस तरह से। अब तुम डाउनलोड कहाँ से कर सकते हो? 2 फ्री सोर्सेज बता रहा हूँ, mixkit.com और freesounds.org। यहाँ से जितनी मर्जी साउंड इफेक्ट्स उठाओ, कोई दिक्कत नहीं।